हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे VLC मीडिया प्लेयर वीडियो साउंड प्रॉब्लम। VLC मीडिया प्लेयर में अगर आप वीडियो प्ले करते हैं और साउंड प्रॉब्लम यहाँ पे आ रहा है तो यहाँ पे आपको क्या सेटिंग करना है और कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, यही इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखना और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ताकि ऐसी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप देख सको। तो दोस्तों, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप सारी सेटिंग्स आपको मैं बताने वाला हूँ। आपको सारी सेटिंग यहाँ पे फॉलो करना है। सबसे पहले यहाँ पे VLC मीडिया प्लेयर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा वीडियो, ऑडियो, ब्राउज, प्लेलिस्ट और मोर। तो आपको यहाँ पे सिंपली जो फर्स्ट ऑप्शन है राइट साइड का मोर लिखा हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक्स्ट्रा सेटिंग में वीडियो का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे सेकेंड नंबर पे। यहाँ पे देख सकते हैं ये सारा जो ऑफ है उसको ऑन करना है। सेव ऑडियो डिले सबसे पहले नंबर पे ऑप्शन आपको देखने मिलेगा, उसको ऑन कर देना है। उसके बाद सेव ब्राइटनेस लेवल को ऑन करना है। सेव प्लेबैक स्पीड को ऑन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वीडियो ट्रांजिशन का ऑप्शन है, उस पर ऑन करना है। और उसके बाद यहाँ पे मैच डिस्प्ले फ्रेम रेट का जो ऑप्शन है उस पर ऑन करना है और यहाँ पे लॉक विथ सेंसर पे ऑन कर देना है। यहाँ सब हमने ऑन कर लेना है। सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताया है वो ऑन करना है। अगर आपके मोबाइल में आपके VLC मीडिया प्लेयर में पहले से ऑन है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये सारी सेटिंग्स आपको ऑन कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों हमको दूसरी सेटिंग करना है तो बैक आएंगे। उसके बाद बैक आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने मिलेगा एडवांस सबसे लास्ट में, उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा क्लियर प्लेबैक हिस्ट्री। तो आपको सिलेक्ट कर लेना है क्लियर प्लेबैक हिस्ट्री और इसको क्लियर कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्लियर मीडिया डेटाबेस क्लियर कर देना है, तो उस पर भी क्लिक करके क्लियर कर देना है। ये सारी सेटिंग्स यहाँ पे हमने कर दी है। अब यहाँ पे आपको बैक आना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर ओपन करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको VLC टाइप करना है, ओपन करना है। ऐसा इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे अगर आपको अपडेट लिखा हुआ शो करेगा तो आपको अपडेट कर लेना है। काफ़ी बार दोस्तों हम लोग अपडेट नहीं करते हैं ऐप को, इसके वजह से यहाँ पे वीडियो साउंड प्रॉब्लम आता है और दूसरे भी प्रॉब्लम यहाँ पे आपको फेस करना पड़ता है। इसके लिए अपडेट चेक कर लेना है। अपडेट अगर आया है तो अपडेट करना है। और यहाँ पे अगर आपको ओपन लिखा हुआ शो करेगा तो इसका मतलब आपका एप्लीकेशन ऑलरेडी अपडेटेड है। तो ये सारी सेटिंग को फॉलो करने के बाद आपको अपना मोबाइल एक बार रीस्टार्ट करना है, यानी बंद करके चालू करना है। ये सारी सेटिंग जब आप फॉलो करेंगे उसके बाद VLC मीडिया प्लेयर ओपन करेंगे, वीडियो प्ले करेंगे तो इजीली प्ले हो जाएगा और आपको यहाँ पे कोई भी साउंड प्रॉब्लम और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी और हेल्पफुल लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता देना ये सारी सेटिंग्स को फॉलो करने के बाद आपकी वीडियो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो गई या नहीं, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके बाय।